गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ यू। सो एज प्रोमिस्ड मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ का इंट्रोडक्टरी चैप्टर। हम आगे आने वाले टाइम में भी कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स को कवर करेंगे एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ के अंदर, अलग अलग लेक्चर्स के अंदर। सो लेट्स स्टार्ट विद दिस चैप्टर, दैट इज अंडर विच वी आर गोइंग टू कवर द मीनिंग, द नेचर एंड द स्कोप ऑफ द एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ एंड what is the situation or what are the tools of administrative law in India. Let's start with the meaning of administrative law. Hamare mind mein ye question pop up hota hai ki administrative law as in picture mein kyun aaya. So as there is a very well known saying which states that power corrupts and absolute power corrupts absolutely. तो उसी मैक्सिम को ध्यान में रखते हुए एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ का इजाद किया गया, ये पिक्चर में आया। सो दैट जो भी हमारे गवर्नमेंट के ऑर्गन्स हैं वो अपनी पावर्स को एब्सोल्युटली यूज़ करके एब्सोल्यूट तरीके से करप्ट ना हो जाएं। सो लेट्स बिगिन विद द मीनिंग ऑफ द एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ। It says that it is a law relating to governmental power controlling, or it is a law relating to the control of governmental power. Its objective is to limit the powers of the government to protect the citizens against their abuse. मैंने आपको पहले ही बताया कि जितनी भी powers हमें हमारे government के organs को मिली हुई हैं या state के organs को मिली हुई हैं, वो अपनी powers को, authorities अपनी powers को absolutely use करके उन्हें abuse ना करना start कर दें। इसी वजह से एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ एक चेक की तरह इंट्रोड्यूस किया गया है। तो एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ कैन बी डिफाइंड एज द बॉडी ऑफ रूल्स, रेगुलेशंस, ऑर्डर्स, डिसीजंस एंड वेरियस अदर मिसलेनियस फंक्शंस व्हिच हैव बीन क्रिएटेड बाय द एडमिनिस्ट्रेटिव एजेंसीज ऑफ द गवर्नमेंट। सो दिस कैन बी द डेफिनेशन ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ। बस आपको इतना याद रखना है कि क्रक्स क्या है, कि गवर्नमेंटल अथॉरिटीज़ अपनी पावर को अब्यूज़ ना करने पाएँ, अपने बनाए हुए रूल्स, रेगुलेशन, ऑर्डर्स से अपनी पावर को अब्यूज़ ना करें, उसी के लिए ही एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ को प्रोपाउंड किया गया है। यहाँ पर हम दो बहुत ही इंपॉर्टेंट अथॉरिटीज़ की डेफिनेशन देखेंगे। सबसे पहले आइवर जेनिंग्स ने क्या कहा है, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ इज़ द लॉ रिलेटिंग टू एडमिनिस्ट्रेशन। It determines the organization, powers, duties of the administrative authorities. Let's see Casey Davis ne administrative law ko kaise define kiya hai. So Casey Davis has mentioned that administrative law is the law concerning the powers and the procedures of administrative agencies, including the law governing judicial review of administrative actions. So these are the two important definitions given by two very prominent authorities. Please remember these definitions, as it may be asked in the form of what are the characteristics of administrative law. तो आप इस definition में से administrative law के characteristics को derive कर सकते हैं and accordingly अपने question को correctly mark कर सकते हैं. Let's move on to the nature of administrative law. अगर हम administrative law के nature की बात करें तो जैसे मैंने आपको introduction दिया उसके basis पे आप क्या कह सकते हैं कि administrative law एक तरह का check है over the administrative authorities और over the powers of administrative authorities, right? So let's see what are the opinions of various authorities over the nature of administrative law. First of all, administrative law, as we all know, deals with the powers of administrative authorities, exercise of such powers, remedies for aggrieved person by such law. It is considered as necessary evil. Please remember this word, necessary evil, in all progressive and developing societies. Lord Denning ne observe kiya hai, we'll quote and unquote his observation, but before that, लॉर्ड डेनिंग की ऑब्जर्वेशन के बेसिस पे ये कहा जा सकता है कि एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ एक तरह से नेसेसरी इविल है हर तरह के डेवलपिंग और प्रोग्रेसिव सोसाइटी के अंदर। लेट्स सी व्हाट लॉर्ड डेनिंग हैज़ ऑब्जर्व्ड। द कोट एंड कोट वी कैन से दैट ही हैज़ ऑब्जर्व्ड दैट प्रॉपर एक्सरसाइज ऑफ द न्यू पावर्स ऑफ द एग्जीक्यूटिव
lead to the welfare state, but if abused, they lead to the totalitarian state, and hence administrative law is considered as a necessary evil in the developing and progressive societies. अब हम अगर स्कोप की बात करें, व्हाट इज़ द स्कोप ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ, तो यहाँ पर भी हमने दो अथॉरिटीज़ को कोट किया है. फर्स्ट इज़ फ्रीडमैन एंड सेकेंड इज़ एमसी जैन. तो लेट्स सी, एज पर फ्रीडमैन, व्हाट आर द स्कोप ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ, व्हाट इज़ द स्कोप ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ, यानी एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ किन किन पोर्शंस को, किन किन पावर्स को कवर करता है, या उसके पास एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ किस तरीके से चेक का काम करता है. So first scope is, it deals with the lawmaking powers of administrative authorities under common law and various statutes. Second is judicial and quasi-judicial powers of administrative authority. Third is, it also checks executive power of administration. It also checks power of the court to supervise administrative authorities. It also imposes legal liability, it talks about legal liability of public servant. So these are the scope of administrative law as per Friedman. Let's see what does MC Jain has said. So as you all can see over here, ki MC Jain ke hisab se, these are the following scope of administrative law. First one being, it is followed to be observed by एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज़. डेलीगेटेड लेजिस्लेशन को कंसर्न करता है, इंडिस्पेंसिबिलिटी को कंसर्न करता है, परमिसिबिलिटी को कंसर्न करता है, एंड कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी को कंसर्न करता है. इट ऑल्सो टेक्स इन टू कंसिडरेशन द जुडिशियल फंक्शंस ऑफ द एडमिनिस्ट्रेटिव एजेंसीज, एंड इट ऑल्सो यू नो टॉक्स अबाउट द इम्यूनिटीज टू एडमिनिस्ट्रेटिव एजेंसीज फ्रॉम सूट्स एंड रेमेडीज अवेलेबल अगेंस्ट यूनियन ऑफ इंडिया एंड स्टेट इंस्ट्रूमेंटेलिटीज़. तो एम सी जैन के हिसाब से दीज आर द फॉलोइंग स्कोप ऑफ द एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ. सो नाउ लेट्स मूव टूवर्ड्स द टूल्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ इन इंडिया. एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ का इंडिया में क्या महत्व है, क्या इम्पोर्टेंस है, एंड क्या टूल्स हैं जिसके थ्रू एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ ऑपरेट करता है इंडिया में. Administrative law meant to regulate administrative actions by controlling delegated legislation and subjecting administrative discretionary actions to judicial reviews. It provides for the constitution of tribunals and their composition. तो हम कह सकते हैं कि administrative law के दो tools हैं इंडिया में. First one being the delegated legislation and second one being administrative adjudicatory tribunals. सबसे पहले हम बात करेंगे डेलीगेटेड लेजिस्लेशन की. इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक. डेलीगेटेड लेजिस्लेशन अपने आप में एक चैप्टर फॉर्म करता है. डेलीगेटेड लेजिस्लेशन को हम यहाँ बहुत ही ब्रीफली डिस्कस करेंगे, अदरवाइज इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक अंडर एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ. So let's see what does this delegated legislation means. When the function of the legislature are entrusted to organs other than the legislature by the legislature itself. What does this say? कि legislature अगर अपना function legislature के organs से हट कर किसी और power, किसी और authority को you know entrust करता है, तो उसे ही, तो उस result से जो legislation made होता है या form होता है, उसे ही हम delegated legislation कहते हैं. यानी कि इसका एक gist है, crux ये है कि लेजिस्लेचर जब अपना फंक्शन किसी और पावर, किसी और ऑर्गन को एंट्रस्ट करके कोई लेजिस्लेचर को फंक्शन में लेकर के आता है, तो सच लेजिस्लेशन इज कॉल्ड एज डेलीगेटेड लेजिस्लेशन. नाउ यू मे हैव अ क्वेश्चन इन योर माइंड्स दैट व्हाट इज द नीड ऑफ डेलीगेटिंग दिस पावर टू अदर अथॉरिटीज और अदर ऑर्गन्स ऑफ दिस स्टेट, एंड ये किन लोगों को डेलीगेट किया जाता है, किन लोगों को ये पावर एंट्रस्ट की जाती है. तो दिस पावर इज डेलीगेटेड टू द एग्जीक्यूटिव्स और द एडमिनिस्ट्रेटिव्स, एंड फॉर व्हाट रीजन, टू रिजॉल्व द प्रैक्टिकल इश्यूज विच दे हैव टू फेस ऑन अ डे टू डे बेसिस. यहाँ पर मैंने एक नोट मेंशन किया है कि डेलीगेटेड लेजिस्लेशन की जो प्रैक्टिस है, दैट इज इन इटसेल्फ इज नॉट बैड, बट रिस्क ऑफ अब्यूज ऑफ पावर इज इंसिडेंटल, एंड हेंस सर्टन सेफगार्ड्स आर mandatory. So let's see what are these safeguards.
यानी अब्यूज़ ऑफ पावर को कंट्रोल करने के क्या मेजर्स होते हैं। फर्स्ट वन इज़ पार्लियामेंट्री कंट्रोल, सेकेंड इज़ प्रोसीजरल कंट्रोल एंड थर्ड इज़ जुडिशियल कंट्रोल। सबसे पहले हम बात करेंगे पार्लियामेंट्री कंट्रोल की। सो एज़ यू कैन सी ओवर हियर, मैंने यहाँ पर मेंशन किया है कि पार्लियामेंट्री कंट्रोल एक नॉर्मल कॉन्स्टिट्यूशनल फंक्शन है, बिकॉज जितने भी एग्जीक्यूटिव्स होते हैं दे आर रिस्पॉन्सिबल टू द पार्लियामेंट। पार्लियामेंट्री कंट्रोल के दो स्टेजेस हैं, फर्स्ट एंड सेकेंड। फर्स्ट में होता है कि इट इज़ मेड श्योर दैट द लॉ प्रोवाइड्स द एक्सटेंट ऑफ डेलीगेटेड पावर, एंड सेकेंड स्टेज इज दैट इट इन्वॉल्व्स लेइंग ऑफ द बिल बिफोर द पार्लियामेंट। लेट्स सी व्हाट आर द टाइप्स ऑफ लेइंग। तो जो टाइप्स ऑफ लेइंग हमारे लेजिस्लेशन के अंदर मेंशन है या हमारे बुक्स ऑथर्स ने हमारे प्रोवाइड किए हैं, द लेइंग आर ऑफ फॉलोइंग टाइप्स। फर्स्ट वन इज सिंपल, सेकेंड इज नेगेटिव एंड थर्ड इज अफर्मेटिव। लेट्स सी व्हाट डज दीज टाइप्स ऑफ लेइंग मीन। तो सिंपल लेइंग का मतलब होता है रूल्स एंड रेगुलेशन जैसे ही पार्लियामेंट के सामने ले किए जाएंगे वैसे ही इफेक्ट में आ जाएंगे, और यहाँ पर पार्लियामेंट की कंसेंट इज एज सच नॉट रिक्वायर्ड, बट इट इज़ ले डाउन बिफोर द पार्लियामेंट जस्ट टू इन्फॉर्म इट। नेगेटिव लेइंग का मतलब होता है कि एन्फोर्समेंट जैसे ही पार्लियामेंट के सामने रूल्स एंड रेगुलेशन ले डाउन किए जाएंगे वैसे ही वो इफेक्ट में आ जाएंगे एज सिंपल लेइंग, बट अगर पार्लियामेंट डिसअप्रूव करती है तो एन्फोर्समेंट विल बी अनइफेक्टेड, और यू कैन से कि जो एन्फोर्समेंट है इट विल सीज टू हैव इट्स इफेक्ट। अफर्मेटिव लेइंग की अगर हम बात करें तो अफर्मेटिव लेइंग के अंदर जब तक पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस अप्रूव नहीं करते हैं रूल्स एंड रेगुलेशन को तब तक किसी भी तरह के रूल्स और रेगुलेशन का एन्फोर्समेंट नहीं होगा। सो लेट्स मूव ऑन टूवर्ड्स द प्रोसीजरल कंट्रोल। तो प्रोसीजरल कंट्रोल को अब हम ब्रीफली डिस्कस करेंगे। यहाँ पर इसका मतलब ये होता है कि जो प्रोसीजर पेरेंट एक्ट में डिफाइन किए गए हैं या मेंशन किए गए हैं, एंड व्हाट डू यू मीन बाय दिस पेरेंट एक्ट। पेरेंट एक्ट वो एक्ट होता है जो लेजिस्लेटिंग पावर को डेलीगेट करता है, एंड इट हैज़ टू बी फॉलोड बाय द एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी वाइल मेकिंग द रूल्स। इट इन्वॉल्व्स प्री पब्लिकेशन ऑफ द रूल्स। अब आपके माइंड में ये क्वेश्चन पॉप अप होगा कि प्री पब्लिकेशन ऑफ रूल्स क्यों रिक्वायर्ड है, सो दैट द पीपल हु वुड बी अफेक्टेड बाय द प्रपोज्ड रूल्स नो इट बिफोर हैंड एंड कैन मेक रिप्रेजेंटेशंस इफ दे आर नॉट सैटिस्फाइड। सो व्हाट शैल बी द प्रोसीजर आफ्टर द प्री पब्लिकेशन। आफ्टर प्री पब्लिकेशन एंड कंसल्टेशन विद द कंसर्न्ड बॉडीज, पर्संस एंड अथॉरिटीज, रूल्स को पब्लिश किया जाएगा ऑफिशियल गजट में to inform the public about the existence of rules. Now let's talk about judicial control. So the judiciary looks into the legal validity of the rules by looking into the following aspects. If the administrative legislation, these are the following points. There are 7 points. You need to remember all of them because it can be asked in the form of MCQ. Judiciary kya kya cheezo consider karegi ki legislation kahin constitution ke ultra-virus to nahi hai, पेरेंट एक्ट के अल्ट्रा वायरस तो नहीं है, और हमने पेरेंट एक्ट क्या होता है ये देख लिया है। कहीं लेजिस्लेशन इज़ आर्बिट्ररी, अनरीजनेबल एंड डिस्क्रिमिनेटरी ना हो, आर्बिट्ररी लेजिस्लेशन मैलिफाइड नहीं होना चाहिए, एडमिनिस्ट्रेटिव लेजिस्लेशन प्राइवेट सिटीजन के राइट्स को एनक्रोच ना कर रहा हो। जुडिशरी ये भी कंसिडर करती है कि एडमिनिस्ट्रेटिव लेजिस्लेशन जो पिक्चर में आया है क्या ये किसी और स्टैट्यूट के साथ कॉन्फ्लिक्ट में तो नहीं है, एंड द लास्ट वन इज़ कि एडमिनिस्ट्रेटिव लेजिस्लेशन विच हैज़ कम अप इनटू द पिक्चर इज़ इट वेग और इज़ इट नॉट। सो दीज आर द पॉइंट्स विच नीड टू बी कंसिडर्ड बाय द जुडिशरी, एंड हैंस द जुडिशरी यू नो ऑपरेट्स इट्स कंट्रोल ओवर द एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी। सो दीज आर द प्रोसीजर्स, दीज आर द मैकेनिज्म टू चेक द अब्यूज़ ऑफ पावर under the delegated legislation, and hence the topic of delegated legislation has been dealt in very brief, but I have covered all the important points under delegated legislation. Thank you so much.